हुई बारिश ने नगर निगम व नगर पालिका की पोल खोलकर रख दी। आपको बता दें 24 घंटे हुई बारिश के बाद सड़कों पर जल भराव की स्थिति देखने को मिली। कल शाम से मौसम के बिगड़े मिजाज ने लोगों की रफ्तार धीमी कर दी है। वहीं पहली बरसात ने गाजीपुर की नगर पालिका समेत ग्राम पंचायतों की पोल खोल दी। 24 घंटे की बरसात ने लोगों को घर में छुपने पर मजबूर कर दिया। 1 से लेकर 8 तक के सभी परिषदीय विद्यालय 2 दिन के लिए बंद रखने का आदेश डीएम के द्वारा दिया गया। सभी परिषदीय विद्यालयों के आलम यह है कि विद्यालयों के परिसर में पानी भरा हुआ है। नगर पालिका की बात की जाए तो हर साल की भांति इस साल भी बरसात ने नगर पालिका की पोल खोल दी है। सड़कों का आलम यह है कि बरसात के बाद जाम लगने शुरू हो गए हैं। प्रमोद कुमार, गाजीपुर, समाचार 24। ये तो रोज की प्रॉब्लम है, जब भी बरसात आती है तो ऐसे ही प्रॉब्लम झेलनी पड़ती है। इसका कोई नगर पालिका के द्वारा कोई भी अभी तक सोल्यूशन नहीं दिया। मेरा नाम अनिल कुमार पांडे, मैं विवेकानंद कॉलोनी में रहता हूँ और बड़ी तकलीफ का जीवन हो जाता है बरसात में। हम लोग पैंट निकाल करके चप्पल हाथ में लेकर के हम लोग आते जाते हैं, लेकिन नगर पालिका के लोगों से निवेदन करने के बावजूद भी बहुत बार कोई सुनवाई नहीं होती। सब बच्चे इसी में गिरते हुए बस्ता उस्ता भिगो करके जा रहे हैं। गाजियाबाद में पुलिस ने